उचाना भाई। उचाना ओहो जींद वाले क्या की तैयारी भाई? एसएससी की तैयारी चल रही चल रहा भाई पढ़ाई भाई। कसा कसा माहौल है, एक नंबर का बढ़िया पढ़ाई है भाई। ऐड देखी थी अच्छा कि फिर देख पाए थे मतलब सिलेक्शन बढ़िया अकेडमी का। पुराना जो सिलेक्शन है बड़ा बढ़िया सिलेक्शन है यहाँ का। चलो पुराना यार तुमने भी नाम करना ही सिलेक्शन ले गए हैं ताकि तुमने भी देख के फिर कोई आवे। कौन सा गाँव भाई? भाई कैंट तक कैंट तक पास है भाई। फिर तने तो नाम सुन रखा हुआ जिद हाँ का। जी नाम सुना लिया। बहुत से सिलेक्शन दिए, आस पास के बालक थे वे भी लग गए हैं, बढ़िया पढ़ावे हैं। क्या की कर रहा है तैयारी? एसएससी एसएससी जीडी में की बार वर्दी ले लेगा भाई वो लड़का।